Children, see, this is abacus, this is master abacus and this is student abacus. First of all, you have to learn what all these things are there on abacus. These are beads, these are lower beads, these are upper beads. This is the outer frame of the abacus and this is value bar. These are points, there are 5 points. Where the middle point is located, this rod is called one's rod. As we know that there are numbers in maths, we call them units number, tens number, hundreds, thousand and so on. So units number or ones number. Single digit is called unit number or ones number. This is ones, tens, hundreds, thousand. This is ones number, like one is called ones number. Ones number will be on ones rod. Where the middle point is located, this rod is called ones rod or units rod. Rods have different values and beads have same value. Like each and every lower bead has a single value of one. This bead is also one. This bead also carries the value of 1. This single bead also carries the single value of 1. This is also 1. Means 1, 2, 3, 4. These 4 beads became 4 on abacus. Because these beads are touching to value bar. No bead is touching to value bar. It means abacus has no value. Abacus has 0. We can call there is 0 on abacus. Upper bead's value is 5. There are single beads on upside. This value carries 5. This alone is being called 5. This is 5. When it touches to value bar, it will be called 5 on abacus. I think I hope you understand. I put beads on ones rod now, so this value will be counted in ones, only ones. Next to this, on left hand side, this rod is called tens rod. The beads are same, rod's value is different. When we put the same beads on ones rod, the value will be in ones. But if we put the beads on tens rod, the same beads will be counted in tens. Like if we I add 1 on ones rod, then it is 1. But now 1 on tens rod, then it is 10. Now 1, 11. Because 1 on tens rod and 1 on ones rod. So I mean to say that there are beads on lower side, these are called lower beads. There are beads on upper side, these are called upper beads, and this value bar divides these beads, one on upside and four on lower side. Each and every lower bead has a single value of 1. Ye bhi 1 hai, ye bhi 1 hai, 1, 1, 1. Each and every lower bead is called 1, and each and every upper bead is called 5. This is also 5, this is also 5, this is also 5, this is also 5. If this 5 is if I put this 5 on tens rod, then it becomes 50 on abacus. If it is ones rod, beads have same values, but rods have different values. Where the middle point is located, this rod is ones rod, this tens rod, hundreds rod. If I put on hundreds rod, this will be 100. If I put 5 on thousands rod, 5000, it became 5000. So I will explain the values from ones to thousands rod, and later we will learn later. So now if I put 5 and 1, and this is 0 on ones rod, this is 6060. Okay. I again start from the initial level. 1. अगर ये value bar को beat को touch करना जरूरी है, चाहे lower beat या upper beat. Value bar को कोई beat जब तक touch
टच नहीं करता, अबेकस पे कोई वैल्यू नहीं है। अभी हमारा वन टू एंड टू टुगेदर दैट इज फोर एंड नाउ फाइव दिस इज नाइन। नाउ वी सब्ट्रैक्ट, अभी हम हटा देते हैं ये, सब्ट्रैक्ट कर दिया। अब देखिए वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स सेवन एट नाइन, बिकॉज फाइव और वन ऐड करेंगे तो सिक्स होगा, टू बीट्स ऐड कर देंगे फाइव के साथ तो सेवन होगा, थ्री बीट फाइव के साथ टच करेंगे पहली बार को एट होगा, अब ये नाइन हो गया। अगर यही काम हम टेंस की रॉड पे करेंगे तो उसकी वैल्यू टेंस में हो जाएगी। देखिए टेन ट्वेंटी थर्टी फोर्टी फिफ्टी सिक्सटी सेवेंटी एट्टी नाइन्टी एंड इट वॉज नाइन। अब कितना हो गया नाइन नाइन नाइन्टी नाइन। अब इसको हटा दें, अब हम वही काम हंड्रेड स्लॉट पे करते हैं। वन टू दिस इज टू हंड्रेड टू जीरो जीरो थ्री फोर फाइव सिक्स सेवन एट नाइन, दिस इज नाइन हंड्रेड नाइन जीरो जीरो नाइन हंड्रेड। आई होप यू अंडरस्टैंड। नाइन थाउजेंड नाइन हंड्रेड नाइन्टी नाइन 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 नाइन, दिस इज नाइन हंड्रेड नाइन्टी नाइन। सिमिलरली वन टू थ्री फोर सिक्स फाइव सिक्स सेवन एट नाइन नाइन, दिस इज नाइन जीरो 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 नाइन थाउजेंड नाइन थाउजेंड नाइन हंड्रेड नाइन्टी नाइन। सी नाइन थाउजेंड नाइन हंड्रेड नाइन्टी नाइन। अब चलिए हम बिट वैल्यूज को थोड़ा अब चेंज करते हैं। अभी देखिए अभी हमने इतने बिट्स हटा दी, अभी अबेकस पे क्या होगी वैल्यू? सी फाइव सिक्स सेवन फाइव एंड वन वन टू फाइव एंड टू मीन्स सेवन ऑन थाउजेंड स्लॉट, हियर फोर ऑन हंड्रेड स्लॉट, फाइव एंड टू सेवन ऑन टेन स्लॉट एंड फोर ऑन वन स्लॉट। सो व्हाट इज द वैल्यू हियर? Here it is 7474. I hope you understand. अभी देखिए इसको हम बीट्स को अब ये बीट्स की वैल्यू जब हम समझ जाते हैं अच्छी तरह तो फिर हम इसको बिगनिंग के जो पेजेस हैं बीट्स वाले उनको हम कैसे सॉल्व कर देंगे। अब यहाँ पे वैल्यू दी हुई है, ये डॉट वाली रॉड है, ये वंस की रॉड है, इस पे है फाइव वन सिक्स और ये टेंस की रॉड हो गई, इस पे है अपर बिट फाइव। तो हम अबेकस पे कैलकुलेशन पहले हायर नंबर से करते हैं। हम लिखेंगे हम फाइव सिक्स फिफ्टी सिक्स। अब देखिए और ड्रॉ करते हैं, अगर यहां करते हैं वन टू टू ट्वेंटी टू, मोर एग्जाम्पल्स वन टू थ्री फाइव सिक्स सेवन, ये वंस की रॉड है, वन टू थ्री फाइव सिक्स सेवन थर्टी सेवन। अब इसी तरीके से जैसे अब ये रॉड्स हैं, यहां अगर वैल्यू दी हुई है सपोज 59 तो हमें ड्रॉ करनी है बीट्स, ये वैल्यू बार को टच करना जरूरी है, नहीं तो वैल्यू नहीं मानी जाएगी अबेकस पे। फाइव हम पहले ड्रॉ कर देंगे टच करके टेंस की रॉड पे, फिर नाइन के लिए पहले फाइव, फिर अब बचा सिक्स सेवन एट नाइन, देर आर फोर बीट्स, अपर बीट इज फाइव, फोर बीट्स आर फोर बिट्स डाउन साइड, तो फाइव सिक्स सेवन एट नाइन दिस इज 59। इस तरीके से हमें बिट्स की वैल्यू को काउंट करके हमें आंसर लिखने हैं कुछ पेजेस में, और कुछ पेजेस में आपको वैल्यू दी हुई होगी आपको बिट्स ड्रॉ करनी है, तो बिट्स वाले पेजेस को आपको सॉल्व करना है।
और सॉल्व करके मुझे बताना है कि आपको बीट समझ आ गई है। और आप बीट्स को ड्रॉ करते समय और बीट्स की वैल्यू को लिखते हुए अपना वीडियो भी बना के मुझे भेज सकते हैं, ताकि मैं भी इंश्योर हो जाऊं कि आपको समझ आ रहा है। और देखिए, जैसे मान लीजिए कि ये है, ये बंस की रॉड है, यहाँ वैल्यू दी हुई है 101, तो आपको क्या करना है, पहले 100 ड्रॉ करना है, फिर जीरो की रॉड पे छोड़ देना, यहाँ कोई वैल्यू नहीं, 101. अब ये देखिए 2, अगर एक और भी रॉड कर लें, 3 रॉड्स, 275, तो 2 ऑन 100 रॉड, 7 ऑन 10 रॉड एंड 5 ऑन 1 रॉड। ये वैल्यू बार है, इसको बीट्स को टच कराना जरूरी है, बीट्स अगर इस पर टच नहीं करेंगी तो वैल्यू काउंट नहीं होगी। आपको ऐसे ड्रॉ नहीं करना है, ऐसे बीट्स को ऐसे दूर दूर ड्रॉ नहीं करना है, दिस इज रॉन्ग, दिस इज राइट, ओके। तो आप अभी आपको ये वीडियो शुरुआत के पेजेस के लिए, जो बिगनिंग में ये पेजेस हैं आपके बीट्स वाले, यहां तक बुक ए में 1, 2, 3, 4, 5 पेजेस ए में, एंड बी में 1, 2, 3, 4 पेजेस बी में। देखिए जिस तरीके से बच्चे ने ड्रॉ किया है, ये देखिए इस तरीके से आपको वैल्यू दी हुई है, बीट्स को ड्रॉ करना है, और इस तरीके से आपको यहाँ पे बीट्स दी हुई है, यहाँ वैल्यू लिखनी है। इस तरीके से आपको बुक बी में 4 पेजेस और बुक ए में 5 पेजेस सॉल्व करके मुझे बताना है। आपको जैसे किट मिल जाएगी, स्टेशनरी मिल जाएगी, आपको ये काम करना है। कोई प्रॉब्लम हो तो आप मुझे बताइए। और मां, इस स्टूडेंट अबैकस को कैसे यूज करना है ये नेक्स्ट क्लास में हम लोग करेंगे, अभी आज फर्स्ट क्लास में इतना ही। उसको करके अगर कोई प्रॉब्लम आती तो आप मुझे बताइए। थैंक यू, बाय बाय।